दोस्तों आज का वीडियो इस पेस्ट के ऊपर है। ये जो फ्लेक्स पेस्ट है, ये जब हम डिब्बी खोल के रखते हैं तो इसमें धूल मिट्टी जमा हो जाता है और धूल मिट्टी के कारण आसानी से सोल्ड नहीं हो पाता है और ये पेस्ट भी गंदा हो जाता है। तो इसका एक तरीका है, ऐसा कोई भी पुराना सीरीज लीजिए और इस पेस्ट को धीरे धीरे इसमें डाल दीजिए। ये देखिए, इसमें चला गया पेस्ट। देखिए, जब भी जरूरत है तो ये इधर से जब भी जरूरत है तो हम फिर से दबाएंगे और ये इधर से बाहर आ जाएगा ऐसे, और इसे हम काम में ले सकते हैं। तो जब भी पेस्ट आपको काम में लेना है पेस्ट को सीरीज में डाल दें और काम में लें, जिससे इस पे धूल मिट्टी कुछ भी नहीं लगेगा।